ज़िंदगी में कभी ना कभी आपको हिचकी लाज़मी आई होगी, लेकिन कभी-कभार ये ऐसे अहम लम्हात में आ जाती है कि इंसान को परेशान करके रख देती है। क्या आप अभी तक यही समझते हैं कि जब हमें कोई याद करता है तब हमें हिचकी आती है? तो आइए आज मैं आपको बताता हूँ कि आखिर हमें हिचकी क्यों आती है। हमारे फेफड़ों और मैदे के दरमियान में एक गुंबदनुमा मसल या पट्टा होता है जिसको हम डायाफ्राम बोलते हैं। ये हमें खाने में और सांस लेने में मदद फराहम करता है। इस मसल का अचानक और बेइख्तियारी से अकड़ाव या स्पैज़्म हो जाता है, जिसकी वजह से हमारी हवा वाली नाली के अंदर मौजूद वोकल कॉर्ड या आवाज़ पैदा करने वाली हड्डी जिसको हम बोलते हैं, वो अचानक ज़ोर से बंद हो जाती है। जब वो बंद होती है तो वो एक मुनफरिद हिक की आवाज़ निकालती है जिसको हम हिकअप या हिचकी बोलते हैं। लेकिन हमारा डायाफ्राम ऐसा क्यों करता है? इसकी कई वजूहात हो सकती हैं, जैसा कि जल्दी-जल्दी से खाना खाना, तेज़ी-तेज़ी के साथ पानी पीना, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स का इस्तेमाल ज़्यादा करना या फिर पेट भर के ज़्यादा खाना खा लेना। दबाव या घबराहट भी इसकी वजूहात हो सकती हैं। जब हमें हिचकी आए तो हमें चाहिए कि हम एक ठंडे पानी का बड़ा गिलास पिएँ या फिर हम सांस को थोड़ी देर रोक के रखें या किसी थैली या बैग के अंदर सांस लें। ऐसा करने से हमारी हिचकी जो है वो जल्दी रुक जाती है। क्या बच्चे माँ के पेट के अंदर भी हिचकी लेते हैं या नहीं लेते? अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में करें। थैंक यू सो मच।